थक गई। ये थक गई। हे गाइस, सो वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूँ आप सबके मीनाक्षी। सो गाइस, आज का व्लॉग मिनी व्लॉग, शॉर्ट व्लॉग बना रही हूँ मैं। बट आज बहुत एक्साइटेड हूँ। क्योंकि आज हम ना जूवी को ऐसे ही थोड़ी एक छोटी सी शॉपिंग के लिए ले गए थे। हमने उसके लिए ना ऐसे वॉकिंग सैंडल्स खरीदे हैं। क्योंकि उसके पास बेलीज़ है बट वो पहनती नहीं है। क्योंकि वो ना उसको आई डोंट नो वो यूज़ टू नहीं है, तो इसलिए नहीं पहन रही। बट आज हमने सोचा क्यों ना उसको हम ऐसे सैंडल्स खरीद के ताकि उसको हम वॉक करवा सकें। काफ़ी वो हो गया, गोदी गोदी हो गया। तो अब हम सोच रहे थे उसको सैंडल लेके चलते हैं। तो अभी हम निकले थे बाहर, हमने सोचा चलो उसको शॉपिंग करवा देते हैं। अभी ये देखो शोना की न्यू न्यू सैंडल्स। अभी ये चल के दिखाएगी सबको। शोना कम, शोना शोना कम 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 शोना शोना। शोना वॉकिंग वॉकिंग। टान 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 टान। शोना शोना, हाय शोना शोना, हेलो शोना। ये देखो What 2000 years later. वॉक। थक गई। ये थक गई। दिशा मैडम आई हुई हैं आज मुंबई से। This is not going to be good for यस शोना, आप थक गए? आहा, बड़ा मजा है। you very but money. शोना शोना, वाओ शोना शोना शोना, न्यू न्यू सैंडल शोना। Look at Marcy शोना शोना, look at Marcy शोनी। Joy, pure joy of walking in sandals. Guys, फर्स्ट टाइम इतना मतलब वॉक कर रही है, इतना डिस्टेंस। अदरवाइज शी इज नेवर, मतलब टिल नाउ अभी तक कभी इतना चली नहीं जितना इसने आज मेहनत की है चलने में। साउंड की वजह से भी ना क्या आ रही है। हाँ, मे बी जो इसके सैंडल में ये जो आवाज़ आ रही है ना, साउंड, मतलब ये जो क्वैक क्वैक करके है, बस उससे ओ थक गई। She is tired now. अच्छा अच्छा मारा। Shona, are you tired? Shona, are you tired? Shona, are you tired? हो गया इसका कोटा। रैंप वॉक कर रहे हो आप शोना? शोना वाह, शोना वाह। Masih. Masih kalau. Masih. Masih. Masih dia dulu. Masih. Papa ji. Mama. Mama. Aja. Aja. Masih.